नीलमणि बालक, मुंह क्यों बनाए हो? अब वर्दी कहाँ है तुम्हारी? अरे आज तो चुपका वर्दी पहन के आया है रे। आज चपकाएंगे सर तेरे को। अरे तेरे से पूछा है, हैं? जवाब दे रहा है, गधा कहीं का। अरे नहीं सर, हम तो बस पूछ रहे थे। अरे गधा, मास्टर हम है कि तू है? अरे नहीं सर, आप ही हो। आराम से बैठ, नहीं तो ऐसा कंटाम मारेंगे ना, धरती का 2 बारी टप्पा खाएगा सुअर कहीं का। हाँ तुम बताओ, कहाँ है वर्दी तेरी? अरे सर, आज मम्मी ने ना सब कपड़ा धो दिया था, यही मेरे को एक सेट मिला तो मैं पहन के आ गया। आगे से ना भिगोना, नहीं तो कपड़ा के साथ तुम्हें निचोड़ेंगे हम। चलो छोड़ो सब, आज एक बात पूछेंगे। अरे सर, चुटकुला उटकुला है क्या? कौन है बे, कौन है? मारेंगे ही ना, ढेर हो जाओगे। और परुआ से तुम्हें खुर्च खुर्च के निकालना पड़ेगा, नालायक सुअर कहीं का। अरे सर छोड़िए, आप पूछिए। अच्छा ही बताओ, चिड़ियाघर कौन कौन गया है? सर हम गए थे एक बारी, वहाँ पे हमने ना शेर देखा, बंदर देखा, पर एक बिलार देखा। बिलार हमको बड़ा घूर घूर के देख रहा था, पता नहीं क्या बात थी। तुम तो खुद एक बिलार हो, और टुकुर टुकुर यही ले देख रहा था कि कहीं तुम मेरे बिछड़े भाई तो नहीं। अरे देवता, तुम्हें बड़ी हंसी आ रही है, तुम ही बिछड़े हुए भाई हो क्या इसके? अरे नहीं सर, मैं तो कभी गया ही नहीं चिड़ियाघर। मैं तो पार्क में गया था और वहाँ पे ना एक लड़का झूला झूला था। मैं उसको बोला, मैं झूलूंगा। वो कहता मैं झूलूंगा। मैं बोला मैं झूलूंगा। बस इसी पे मेरे गुस्सा आया, मैंने उसका ना सिर फाड़ दिया और भाग गया अपने घर पे। अरे वाह बेटा, ये काम सही है, सही, एकदम सही जा रहे हो बेटा, एकदम सही जा रहे हो। बड़ा हो के ना तुम एकदम गुंडागर्दी वाला काम करना, नालायक कहीं का। सर मैं बोलूं? हाँ बोलो बोलो, तुम भी बोलो। अरे बिना वर्दी वाले रंग बिरंगी, तुम भी बोलो। चलिए रहने दीजिए सर, हम भूल गए। सर हम बोले, एक बात बताएं। अब बेटा, तुम तो लगते भी चिड़ियाघर के ही हो। बताओ बताओ, क्या हुआ था? क्या देखा तुमने, हैं? सर मैं गया था चिड़ियाघर में, वहाँ पे ना मैंने सांप देखे, पेड़ पे लटके हुए थे। ओ तेरी, फिर? फिर क्या सर, मैं उनके पास गया। अच्छा, मैंने उनके कान में जाकर कहा कि लटकने से कुछ नहीं होगा, मम्मी को बोलो कॉम्प्लेन पिलाए। हाँ तो बेटा, आज तुम ना साबित कर दी हो कि तुम्हारे दिमाग में पगलंठी भरी भरी है एकदम। और तुम्हें ना कॉम्प्लेन की जरूरत नहीं है, क्योंकि लटकाएंगे अब हम तुम्हें।